और बहुत बड़ा तरफ से बारिश को लेके भी लोग उससे ज़्यादा बड़ा खड़ा देखते हैं नहीं अभी है इनका 12 बजे छुट्टी है 12 बजे शाम में होंगे नहीं तेरे में कमी है तो
हजरात एक इनाम समात फरमाएं। चौधरी अमीर अहमद चद्दर मरहूम, उनकी घरवाली अब्दुल कादिर मोहम्मद यासीन चद्दर, उनकी चाची जो बाकायदा से वफात पा गई हैं, उनकी नमाज जनाजा 1 बजे चक नंबर 102 WB में अदा किया जाएगा। नमाज जनाजा में शिरकत फरमाकर सवाब हासिल करें। इसी ऐलान को दोबारा समाप्त फरमाएं। चौधरी अमीर अहमद चद्दर मरहूम, उनकी घरवाली अब्दुल कादिर मोहम्मद यासीन चद्दर, उनकी चाची जो बाकायदा से वफात पा गई हैं, उनकी नमाज जनाजा 1 बजे चक नंबर 102 WB में अदा किया जाएगा। नमाज जनाजा में शिरकत फरमाकर सवाब हासिल करें। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना